हेलो दोस्तों, कि आपके फ़ोन में भी ऐसा हो रहा है कि आप जैसे कॉल कर रहे हो तो ना सामने वाले को आपका साउंड आ रहा है ना आपको उनका साउंड सुनाई दे रहा है, तो ये वीडियो आपके लिए है। क्या हुआ था, जो प्रेशा है मेरी लड़की छोटी वाली, उसने मेरा फ़ोन जो है पानी के ड्रम में फेंक दिया था, तो वो ख़राब हो गया था। तो मैंने तुरंत ही अपना फ़ोन जो है ठीक करने के लिए मोबाइल शॉप पे दे दिया था, तो उसने सूखा वगैरह करके एकदम ठीक करके दे दिया था। तो मेरे लगे 400 रुपये। पर फिर क्या हुआ, घर ले आए फ़ोन, तो मैं अपने हस्बैंड को कॉल कर रही तो कॉल लग ही नहीं रहा था, ना उनको सुनाई दे रहा था ना मुझे। मैं यूट्यूब पे भी वीडियो देख रही हूँ तो उसमें भी मुझे बिल्कुल भी साउंड नहीं सुनाई दे रहा था। तो मतलब कोई भी मैं वीडियो चला रही थी तो मुझे कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। मैंने यूट्यूब पे जो जाके है सर्च किया, सेटिंग में कोई गड़बड़ी तो नहीं है। मैंने सेटिंग देखी कि मतलब काफ़ी कुछ किया पर फिर भी कुछ नहीं हुआ। फिर मैंने क्या किया, ChatGPT में जाके अपना सेम वही प्रोसीजर लिख दिया कि ऐसा ऐसा हो रहा है। तो उन्होंने तो पहले सेटिंग के लिए बोला, तो मैंने लिख दिया कि मैंने सेटिंग देख ली है बट फिर भी नहीं हो रहा है। तो फिर उन्होंने मुझे कहा कि आप ऐसा करो, जो आपके पास हेडफोन होता है ना, मेरे पास ये वाला है, तो इसको ब्लूटूथ से कनेक्ट करके देखो आप कि लग रहा है फ़ोन की नहीं। तो फिर मैंने ऐसे ही किया, इसको ब्लूटूथ से कुछ भी नहीं करना है, आपको ये हेडफोन है ये लेना है और ब्लूटूथ से कनेक्ट करके चेक करना। अगर इसमें साउंड आ रहा है तो इसका मतलब है आपका स्पीकर ख़राब है, 200 रुपये में पड़ जाएगा आराम से। और दोस्तों, अगर हेडफोन लगा के भी साउंड नहीं आ रहा है तो इसका मतलब है कि आपका कोई अंदर जो है पार्ट ख़राब हो गया है, तो उसका खर्चा थोड़ा ज़्यादा आ जाएगा, मतलब 1000-2000 कुछ समथिंग ऐसे ही। मैंने ऐसे ही चेक किया था। आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।